ना प्लीज। बहस नहीं आएगा इस घर में कुत्ता। अरे दिक्कत क्या है यार? वो कहीं भी पेशाब कर लेते हैं, कहीं भी टट्टी कर लेते हैं, पूरा घर में मैं साफ करती रहूं। तूने तो कॉलेज चले जाना। उनको सिखा दो, तू कहीं नहीं करते है यहाँ वहाँ। और वो कुत्ता तेरे जैसा मंद बुद्धि और नल्ला निकला जो कुछ नहीं सीखे तो तोता ले ले तू, मिलता जुलता भी है। तुम चांद से प्यार